क्या छींक आना सिर्फ इत्तेफाक है या फिर हमारी बॉडी की एक प्रोग्राम्ड डिफेंस स्ट्रेटेजी है? आज हम आपको बताएंगे छींक के पीछे छुपे साइंस को, वो भी बिल्कुल आसान, मजेदार और एक्सपेरिमेंटल अंदाज में। तो छींक एक न्यूरोलॉजिकल रिफ्लेक्स एक्शन है जो तब होता है जब नाक के भीतरी परत में कोई उत्तेजक पदार्थ जैसे परागकण, धूल, धुआं, मिर्च मसाले या कोई सूक्ष्म जीव प्रवेश कर जाता है। यह उत्तेजना ट्राइजेमिनल नर्व के माध्यम से मस्तिष्क में मौजूद स्नीज सेंटर तक पहुंचाई जाती है और वहां से मस्तिष्क का मेडुला ऑब्लंगेटा एक आदेश जारी करता है जिसके तहत नाक और मुंह से जोरदार वायु विस्फोट होता है जिसे हम छींक कहते हैं। यह प्रक्रिया हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को साफ रखने, संक्रमण से बचाने और फेफड़ों तक हानिकारक तत्वों के प्रवेश को रोकने की एक स्वचालित प्रणाली है। छींक शरीर के इनवॉलेंट्री डिफेंस सिस्टम का एक सटीक उदाहरण है जहां सब कुछ माइक्रोसेकंड्स में हो जाता है। आंखें स्वतः बंद हो जाती हैं और जीभ ऊपर उठ जाती है। छींक से जुड़ी मजेदार बात एक और ये भी है कि हम नींद में नहीं छींकते और वो इसलिए होता है कि नींद में REM एटोनिया जो होता है उसके कारण मोटर न्यूरॉन्स उत्तेजित नहीं होते और रिफ्लेक्स सिग्नल मस्तिष्क तक नहीं पहुंचते, फलस्वरूप नींद के दौरान छींक नहीं आती। तो अगली बार जब आपको छींक आए तो समझ जाइए यह सिर्फ हवा का झोंका नहीं है, बल्कि आपका शरीर आपको खतरे से बचाने के लिए स्वयं को एक्टिव मोड में ला रहा है। इसी तरह के अन्य मजेदार वीडियोस देखने के लिए, जानकारी भरे वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।